अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त आप देख सकते हैं कि सऊदी शहज़ादी का तैयारा जो है लैंड करने वाला है। वेलकम टू पाकिस्तान। इशा की अज़ान हो रही है और हम सऊदी शहज़ादे के तैयारे को पाकिस्तान में वेलकम करते हैं। अल्लाह पाक आपका ये दौरा कामयाब करें और अल्लाह पाक का आपका हामी नासिर हो। और 1 या 2 मिनट के अंदर ये तैयारा लैंड कर लेगा। ये आप देख सकते हैं कि सऊदी तैयारा जो है ये लैंड करने वाला है और सऊदी एयरलाइन के ज़रिए वेलकम टू पाकिस्तान। और ये सऊदी तैयारा जो है लैंड करने वाला है और ये लैंड कर चुका है।